मैम राधे राधे। राधे राधे। क्या नाम है आपका? मीना। मीना जी, कहाँ से आए हो आप? भगवती घाट से। अच्छा, आप पहली बार आए हो? हाँ, आपको हमारे शोरूम के बारे में कहाँ से पता लगा? ये हमारे चाचा जी रहते हैं कहाँ पे? यहीं पे। यहीं पे उन्होंने बताया। हाँ, ओके, आप किसके लिए ज्वेलरी लेने आए हो मैम? बेटी की शादी थी। शादी की। तो मैम जो आपको यहाँ पर मैडम ने डील करा है, जो सामान दिखाया है, उन मैडम का बिहेवियर कैसा लगा आपको? अच्छा लगा। और यहाँ की ज्वेलरी अच्छी लगी, तो आप आना चाहोगे बार बार यहीं पर ही? हाँ, जो आपको यहाँ पर लगा वही बताओ। ये सब अच्छा लगा, बढ़िया लगा। अच्छा लगा, थैंक यू।